ये हिटाची का 1.5 टन का विंडो एसी है, नॉन इन्वर्टर। इस एसी में रीकम्प्लेन फिर से आ गया क्योंकि हफ्ता 10 दिन पहले अभी गैस टॉपअप किए थे। ये कैपेसिटर वीक होने के कारण फैन स्पीड स्लो घूम रहा था। फैन स्पीड जब स्लो घूम रहा था तो हम 5 का कैपेसिटर लेके गए थे, कस्टमर से बात किए थे, तो कस्टमर के बात करने से ही समझ में आ गया था कि लगता है फैन स्पीड स्लो घूम रहा है। उसके बाद हम 5 का न्यू कैपेसिटर लगा दिए हैं। लगाने के बाद अब इसको पैक करते हैं। पैक करने के बाद एसी को चलाएंगे और चलाने के बाद देखता हूँ कूलिंग बढ़ता है फैन स्पीड की नहीं, कूलिंग होता है या नहीं। हाँ, अब ऑन करने वाला हूँ। अब ये ऑन कर दिया हूँ एसी। ऑन करने के बाद स्पीड फैन का बढ़ गया है और हवा भी अच्छा फेंक रहा है, कूलिंग भी अच्छा होने लगा है। हाई पे फैन स्पीड रिमोट सेट कर दिए, 1 नंबर।